राज्यातील ट्रक चालकांसह इतर कष्टकरीच्या कोणत्याच योजना नाही कष्टकरी सर्व जातीत आहे त्यांना कोणत्या योजना आहे म्हणून अडीच लाख न्यायासाठी संभाजी नगरात भव्य मोर्चाचे आयोजन करण्यात आले आहे येणाऱ्या नऊ ऑगस्टला क्रांती दिनानिमित्त आमदार बच्चू कडू यांच्या नेतृत्वात भव्य मोर्चाचे आयोजन करण्यात येत आहे पीडित कष्टकरी आपत्कालीन दिव्यांग नागरिकांकरिता कोणत्याच योजना नाही त्यांना न्याय देण्यासाठी या मोर्चात राज्यभरातून

एक मोर्चा का आयोजन किया है कम से कम ढाई लाख तक लोग वहाँ उपस्थित रहेंगे संभाजी नगर में और किसानों का मुद्दा हो कतराटी कामगार हो हमारे दिव्यांग भाई हो जो निवारा मिलता है ढाई लाख और सवा लाख में कुछ होता नहीं उसकी बढ़त होना चाहिए अभी कपास के भाव नौ हज़ार पर क्विंटल की सिफारिश राज्य सरकार ने की और केंद्र ने साती हजार घोषित किए हैं और यही स्थिति सभी फसलों की है एक तरफ योजना का पूरा भंडार खोल देते और दूसरी तरफ कष्ट करने वाले जो लोग हैं काम करने वाले जो लोग हैं उनके लिए कुछ आ, आ, उनके लिए कुछ राहत मिलती नहीं जो उनको देना चाहिए उनका हक है वो भी मिलता नहीं तो ये जो पूरी अवस्था है ये एक आर्थिक विषमता के तरफ लेके जा रही है यहाँ के प्राध्यापक को अगर ढाई लाख रुपए तनख्वाह मिलती होंगी विधायक को ढाई लाख मिलता होगा तो हमारा कहना है एक एक लाख कम करो सभी का ज़्यादातर सर्वोत्तम पगार कितना होना चाहिए इसका भी कुछ संशोधन होना चाहिए अगर उससे लागत से कितना पट ज़्यादा दे रहे हो आप उसके कार लेने को दे ले रहे घर निवारा आ, करने के लिए दे रहे क्या एक बार तय होना चाहिए ना एक तरफ जीने के लिए रहने के लिए आ, एक निवारा उपलब्ध हो नहीं सकता पचहत्तर साल के अंदर और दूसरी तरफ तुम इतना कुछ देते हो इतनी बड़ी तफावत बढ़ गई तो कम से कम तफावत तो होती है लेकिन विषमता इतनी बड़ी नहीं होना चाहिए कि एक आकाश में और दूसरा धरती पे तो इसके लिए हम ये आंदोलन करने जा रहे हैं ये कोई जात और धर्म को लेकर नहीं बल्कि काम करने वाला कष्ट करने वाला जो मजदूर है किसान भाई है कंत्री कामगार है रेस्ट हाउस हो कोई होटल हो या कंपनी हो उसमें मिलने वाली तनख्वाह अगर पाँच सात हज़ार में काम करता होगा किस तरह से जीता होगा अगर कंपनी उसको पगार नहीं दे सकती उसका प्रॉफिट कम है तो आप तय करो सरकार की तरफ से कुछ दे उसको ये तो कुछ तय होना चाहिए उसके लिए कोई पॉलिसी नहीं है कोई नीतियाँ नहीं बनती है तो इसके लिए सब आंदोलन हम करने करना चाहते जैसे आपने कहा कि ढाई लाख का डेढ़ लाख करो तो एक लाख बस्ता हो इनको बांटे जा सकते ऐसे और भी कोई स्कीम है जिससे आर्थिक विषमता दूर हो क्योंकि अभी तो केंद्र सरकार ने भी पाँच हज़ार की अप्रेंटिसशिप के लिए एक करोड़ लोग तो पाँच हजार में एक मजदूर का भी नहीं होता एक पढ़े लिखे आदमी का कैसे हो सकता है नहीं ये गुमराह करने की बात है सब देखो हम क्या चाहते हैं अगर मैं एस कर्मचारी बारह हज़ार रुपये तनख्वाह देते हैं वही कलेक्टर का जो चालक है, है उसको पचास हज़ार तक तनख्वाह देते हो एस एसटी वालों ने क्या गुनाह किया जो बेचारे हमारे ट्रक ड्राइवर हो या कोई प्राइवेट वाहन चलाता है उसके लिए तो कुछ है ही नहीं दिन भर दौड़ता रहता है तो इन सभी के लिए पॉलिसी के, हमारा कहना है कष्ट करने वाले के लिए जो श्रम करता है उसके आधार पर कुछ तो योजना लेकर निकालना चाहिए ना घर बैठे अगर योजना देते हो योजना किसके लिए होना जो पीड़ित है समस्याधीन है कुछ उसका बड़ी आफतकालीन है कोई उसमें कमी आ है और कष्ट के लिए इनके लिए आप घर बैठे योजना शुरू कर देते फिर कष्ट करने का क्या मतलब तो आपका ये आंदोलन स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट में है कि केंद्रीय पॉलिसी के अगेंस्ट में किसका किस राज्य सरकार के सभी के पॉली पॉलिसी में है जो भी यहाँ नियत जो भी पॉलिसी रखी जाती जैसा केंद्र का बजट पंद्रह फोर्टी फाइव लाख करोड़ है और राज्य का पाँच से छः लाख है राज्य के बजट में साढ़े तीन लाख करोड़ हम बीस लाख कर्मचारी को देते हैं कर्मचारी अधिकारी को वहाँ पे विधायक के भी तनख्वाह जाती है तो उनको देना चाहिए ठीक है लेकिन उसकी कम से कम कितना और ज्यादा से ज्यादा कितना यह तय होना चाहिए और दूसरी तरफ जो बचा हुआ बजट है साढ़े छः लाख का बजट में तीन लाख पचास करोड़ चले गए फिर रह गए तुम्हारे पास ढाई करोड़ ढाई लाख करोड़ में एक लाख करोड़ का तो बाकी टेस्टनरी ये सब खर्चा आता है बाकी ये सब हो जाता है तो उसमें पच्चीस बड़े मुश्किल से एक लाख करोड़ आ जाता और एक लाख करोड़ में विकास है सब है फिर ये जो कामगार की संख्या है किसानों की संख्या है इनके लिए तो कुछ बचा ही नहीं पचास साठ हजार करोड़ उतनी दोंडी पिट्टे हो आओ एक ब्रिज बन जाता सड़क बन जाता तो कितने का फायदा लोगों का जा वहाँ से क्या बोलते चलने वालों से ज़्यादा फायदा तो इंजीनियर कमा लेता भाई तो उसमें भी और कर्मचारी और बिल्डरों का फायदा हो रहा रूप से आम आदमी का, का फायदा आहे ये भी देखणं जरूरी आहे नऊ ऑगस्टला क्रांती दिवशी आपण एक महाआंदोलन हुंकार आंदोलन आपण करतो आहे आणि त्यामध्ये सगळे कष्टकरी काम करी शेतकऱ्यांचे मुद्दे घेतो आहोत अर्थात गावातले अंगणवाडी सेविका आशा वर्कर असेल सेवक असेल गावात काम करणारा शहरात शेवटचा काम करणारा असेल झोपडपट्टी धारक असेल तिकडे तुमचा शेतकरी शेतमजूर असणार आदिवासी बांधव असणार या सगळ्यांच्या कष्टावर काय जे मेहनतीनं कमावतो त्याच्यासाठी सरकारच्या बजेटमध्ये पैसा किती आहे टाटा बाटा आमचा वाटा किती आहे साठ्यामध्ये एका कवीनं खूप चांगलं मला आठवत नाही पण खूप चांगल्या प्रकारची कविता काढली होती सत्तेमध्ये आमचा वाटा किती शेतकऱ्याचा वाटा किती कामगाराचा वाटा किती आणि तो आहेच नाही देतच नसाल तर त्याच्यासाठी आंदोलन आपण करतो आहे तुम्ही तुम्ही लक्षात घेतलं असेल का इथे जे विषमता वाढत चालली कलेक्टरला अडीच लाख पगार आणि त्याची व्यवस्थापन करायसाठी सात साथ कर्मचारी आहे चपराशी आहे चपराशी चार त्याची इथं काम करतं पाणी भरायला वेगळा स्वयंपाक करणारा वेगळा चालवणारा ड्रायव्हर वेगळा त्याच्या ऑफिसमधले वेगळे या सात लाख आठ लाख एका कलेक्टरवर महिन्याचे खर्च होतं कलेक्टर, कलेक्टर काय देतं जिल्ह्याला <laughs> त्याचं मूल्यमापन कुठं होतं मूल्यमापन होऊन झालं पाहिजे प्राध्यापक आमदारांना पगार दिले जाते अडीच अडीच लाख एक एक लाख कमी करा सगळ्यांचे काही गरज नाही एवढी वर इन्कम तर शोधलं तर ते तर ते द्यायची गरज नाही अशी अवस्था आहे या सगळ्याच्या विरोधात आर्थिक विषमता जे निर्माण होत आहे देशामध्ये ही काही व्यवस्था आपल्यासमोर मांडल्या जातं ही जातीय वाद निर्माण करण्याचा प्रयत्न केला जात आहे कारण तर सोपा आहे सहज मतदान भेटणारी व्यवस्था आहे जातीयवाद निर्माण केला हिरवा निळा भगवा अशी व्यवस्था निर्माण केली का मग काम करायची गरज नाही महत्त्वाचे मुद्दे मांडायची गरज नाही रोजगार बेरोजगार हा विषय तिथं नाही आहे लूट हा विषय नाही आहे तर सरळ सरळ मुद्द्यावर न जाता जातीवर जाणारी जी व्यवस्था पंच्याहत्तर वर्षात राजकीय लोकांनी निर्माण केली त्याला आम्ही तोडणार आहोत आणि मग जे काम करणारे लोक ते सगळ्याच जातीत आहे मजूर सगळ्या जातीत आहे शेतकरी सगळ्या जातीत आहे चालक सगळ्या गा जातीत आहे हे जाती सगळे लोक जे कष्ट करतात रोज ट्रक चालवल्याशिवाय ज्याचं पोट भरत नाही त्याची व्यवस्था काय कलेक्टरचा ड्रायव्हर जर डाय पंचेचाळीस पन्नास हजार रुपये पगार घेत असाल आणि एस टीवाल्याला तुम्ही बारा हजार देत असाल आणि ट्रकवाल्याला आठ हजार भेटत असाल तो ये तो अन्याय है तो अन्या विरोधा हा मोर्चा